सो क्या आपके बेबी को भी कोल्ड कफ और नोज़ ब्लॉकेज है? तो चलिए घर के कुछ इंग्रेडिएंट्स से बनाते हैं एक नेचुरल और सेफ रेमेडी जिसे बोलते हैं अजवाइन पोटली। इसके लिए एक पैन में 2 स्पून अजवाइन डाल के इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। उसके बाद इसमें 3-4 गार्लिक क्लोव्स ऐड करेंगे और जब तक ड्राई रोस्ट करेंगे जब तक कि इसका कलर नहीं चेंज हो जाता। उसके बाद इसे एक क्लीन क्लॉथ में डाल के नॉट लगा कर एक पोटली प्रिपेयर कर लेंगे। इसे बेबी की बैक पे और चेस्ट पे रब करने से बेबी को वार्मथ और कंफर्ट मिलता है। इसे बेबी के नोज़ के पास रखें, ये आपके बेबी का कोल्ड, कंजेशन और नोज़ ब्लॉकेज को दूर करने में भी हेल्प करेगा। इससे बेबी को नेचुरल रिलीफ मिलता है बिना किसी साइड इफ़ेक्ट